इस वीडियो This में is what आपको we जो go है through. इंटरस्टेट See them trucks on 80 both sides, all these वेमिंग trucks I'm की passing. फुटेज This में is the दिखा सकते हैं। क्लोज की I-80 गई स्नोस्टॉर्म की वजह से north ब्लिज़र्ड कंडीशन थी। तो ये जो है going ट्रक into Wyoming. इंटरस्टेट i-80 वेमिंग पे जो है All किस truckers कदर out खड़े हैं, there, ये y'all देखें want to बहुत see ज़्यादा and get an ट्रक जो update? है खड़े हैं। आपको This जो is है right वेमिंग से before फुटेज you दिखा रहे get हैं। to और ये exit. देखें कि किस कदर जो है स्नोस्टॉर्म था वेमिंग में। बहुत ज़्यादा जो है स्नो हुई और 30 इंच तक स्नो हुई वेमिंग और आसपास के इलाकों में।